यह वंदन की धरती है, अभिनंदन की धरती है। यह अर्पण की भूमि है, यह तर्पण की भूमि है। इसकी नदी नदी हमारे लिए गंगा है, इसका कण कण हमारे लिए शंकर है। हम जिएंगे तो भारत के लिए, हम मरेंगे तो भारत के लिए। और मरने के बाद जब हमारी अस्थियों को गंगा में छिलाया जाएगा और उस पानी से जब कान लगा के हम सुनेंगे तो एक ही आवाज आएगी, भारत माता की जय। इसी के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं और आप सभी को एक बार दोबारा स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं कॉलेज परिवार की तरफ से। आप सभी का दिन शुभ हो।